modest way to see you. नमस्कार, आदाब, स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल पे। और आज जो है, आज है 12 तारीख और हम जाने वाले हैं आज बनारस। लॉकडाउन के बाद ये पहला यात्रा है और वो भी बनारस। भैया ई ना होई, ऐसे ना होई। कितना मधुर लगता है वहाँ का लोगों की स्थानीय भाषा और उतना ही शानदार शहर है। और बात करें शहर की तो शायद लफ्ज़ों में तो व्याख्या ही नहीं हो सकता है। कोई इतिहासकार भी है तो उसे 2 किताब लिखनी पड़ जाएगी, क्योंकि वहाँ न सिर्फ हिंदुओं के लिए बल्कि आप इस्लाम से लेकर कोई भी धर्म के बारे में बात करें तो वहाँ अगर आप सर्च कीजिए या रिसर्च कीजिएगा तो कुछ न कुछ ऐसा संदर्भ पाइएगा, कुछ न कुछ कनेक्टिविटी है वहाँ पर जो इतिहास से जुड़ा हुआ है, हर धर्म के लिए, हर वर्ग के लिए। तो आज अध्यात्म नगरी बनारस के लिए रवाना हो रहे हैं। एक्चुअली LDC का एग्ज़ाम है तो मैं पूरी प्रोसेस बताऊंगा वहाँ का, किस तरह से लॉकडाउन के बाद क्या क्या बदला है एग्ज़ाम प्रोसेस के बारे में और भी बहुत कुछ। और उसके अलावा क्या प्रिकॉशन, अगर किस तरह से जाना है आपको। एक्चुअली मेरा पड़ा है एग्ज़ाम थोड़ा सा दूर, तो मिलते हैं, कल मिलेंगे। अंतिम वीडियो के बाद में बताएंगे हर चीज़। स्टार्ट करते हैं। अभी फ़िलहाल मैं बस में बैठ गया हूँ, आप जैसे कि देख सकते हैं। और ये है डेहरी ऑन सोन, मेरा शहर। और यहाँ से बनारस पहुँचने में शायद लग जाएगा 4 घंटा। ऐसे अगर लगातार चले बस तो हम 8 बजे तक पहुँच सकते हैं, 2.5 घंटे 3 घंटे में। बट दोस्तों सुबह के बज गए 6 और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं भैया के पास स्टे करूँगा। तो काफ़ी अच्छा दिन रहा, बहुत ही अच्छा है। और यही रूम है छात्रों का। जी मैं दिखाता हूँ रूम, जैसा कि देखिए ये रूम है और काफ़ी अच्छा है। तो हम भैया दोनों सो गए थे, ये भी एक बेड है। और बाहर का माहौल देखिए, केवल छात्र लोग का माहौल है, केवल छात्रों का जो माहौल है। भैया हम तो थक गए, तो नींद तो काफ़ी अच्छा आया। और कल का मेरा यात्रा कुछ खास स्पेशल नहीं रहा। इसलिए स्पेशल नहीं रहा क्योंकि वो बस ही 9 बजे पहुँचा। अच्छा मैं 9 बजे आया और रामनगर होते हुए फिर शायद बस टेंगड़ा मोड़ जा रही थी। मैंने सोचा मुरारी चौक जाएगी, मगर नहीं। तो रामनगर होते हुए फिर मुझे आना पड़ा चित्तूपुर है, जहाँ मैं अभी स्टे किया हूँ। और आज यहाँ से मेरा 33 किलोमीटर है और डेस्टिनेशन जहाँ जाना है मुझे सेंटर पे। तो मुझे जल्दी निकलना पड़ेगा नहा धोकर। तो दोस्तों अब यहाँ से होती है सफ़र की शुरुआत। और आज है 13 तारीख और आज जैसा कि आपको बताया था मैंने कि आज मेरा सेंटर है, एग्ज़ाम देना है। तो एग्ज़ाम सेंटर पहुंचने के लिए मुझे भैया के क्वार्टर से बहुत जल्दी निकलना पड़ा। अभी दिन के 8 बज चुके हैं और मैं हूँ BHU कैंपस के बीचों बीच। चित्तूपुर से जाने का ही रास्ता है। अब मेन गेट पहुँचने वाला हूँ BHU का, और वहाँ से गोलंबर के बाद कैंट जाऊँगा। और कैंट के बाद देखते हैं उमराहा बाज़ार कहाँ पड़ता है। तो मैं पल पल की खबर देते रहूँगा और शायद आपको असुविधा ना हो आने वाले दिनों में। वहाँ सेंटर पड़ता है। तो ये फर्स्ट टाइम है भाई, बनारस में 2 या 3 एग्ज़ाम मैंने दिया हूँ। तीनों बार मेरा बहुत ही अच्छा गया था, इधर ही पड़ा था। मगर इस बार इतना दूर दे दिया है, पता नहीं चल रहा है। तो थोड़ा सा लग रहा है, मगर ओवरऑल ठीक ठाक है। तो चलते हैं, मिलते हैं। दोस्तों फ़िलहाल हम पहुंच चुके हैं आशापुर
और ये पुल पार करना है, जो ऊपर पुल है ये पुल पार करना है। उसके बाद वहाँ से डायरेक्ट मुझे शायद गाजीपुर रोड का यानी उमराहा बाज़ार का कोई ऑटो मिल जाएगा। ऐसे बस से भी जा सकते थे चौका मोड़ से आप, अगर आपके पास उतना टाइम रहना चाहिए। और बस थोड़ा सा घुमावदार रास्ता है, थोड़ा घूम कर जाती है, तो इसलिए मैं पैसे की चिंता ना करते हुए मैं इस तरफ से गया। और बराबर पड़ जाता है अगर आप वक्त देते हैं तो एक बार से पैसे से ज़्यादा कीमती वक्त है, तो इसलिए मैं इस रोड से जा रहा हूँ फिलहाल। ये है आशा चौक का ये पुल है। ये पुल मैं दिखाता हूँ एक बार। और लोग लग नहीं रहा है कि यहाँ कोविड-19 का कुछ अलग प्रभाव है, लोग सड़कों पे आराम से घूम रहे हैं। यही पुल है, इस पुल को पार करने के बाद गाइस हम पहुंच चुके हैं अब सेंटर पे। और आज बहुत खुश हैं, इसलिए खुश हैं क्योंकि देखिए हमारे मित्र मिल गए हैं, प्रदीप भाई। और प्रदीप गाजीपुरी का हर लोग नाम सुना होगा, जो माई स्मार्ट सपोर्ट के ऑडियंस होंगे या हम लोग का ऑडियंस होंगे। तो भैया कैसा लग रहा है हम लोग मिल रहे हैं? बहुत ही मज़ा आया, क्योंकि हमको विश्वास नहीं था कि वो भी चंदन भाई से यहाँ मुलाकात होगी। और बनारस में हमें लग रहा था गाजीपुर है, तो अगर गाजीपुर एकदम नज़दीक होगा तो शायद हम सिस्टर की शादी में नहीं गए थे, प्रॉब्लम हो गया था, तो हम मिल लेंगे तो सोचे थे। लेकिन इतना नहीं सोचे थे कि हाँ यहाँ पर मुलाकात होगा। तो मेरे लिए सरप्राइज़ है एक बार से यहाँ आना थक हार के। दो चीज़ें काफ़ी सिमिलरिटीज थी। एक गाजीपुर से प्रदीप भाई का मिल जाना, हम लोग जानते नहीं कि